महाराष्ट्र के नागपुर में एक ऐसा कुछ रेलवे क्रॉसिंग देखने मिलता है और इसमें आप ऐसे 4 रेलवे लाइंस को देख सकते हो। और ये एक्चुअली बहुत ही फेमस और अमेजिंग सी जगह है। क्यों? क्योंकि इसका नाम है डायमंड क्रॉसिंग। क्योंकि यहाँ पे नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट के रेलवेज एक जगह पे मीट करते हैं, संगम होता है उनका। ईस्टर्न रेलवेज, वेस्टर्न रेलवेज, नॉर्दर्न रेलवेज, साउदर्न रेलवेज होता है ना, जो वो चारों इस जगह पे मीट करता है।